नशियां दे खिलाफ उठिया सी अमृतपाल, दसो कसूर की सी अमृतपाल दा, की उन्हें बंब गोली चलाई सी, की किसे दा कतल कीता सी। तुहाडे घर चो जे कोई योधा उठूगा तां उस दे वास्ते जां परचे जां गोली। सरपंच सैना एक ठोक के कहिंदा वी अज तक शराब बीड़ी जर्दा बीयर तां मैं सेवन नहीं कीता, चाहे मैं साबित सूरत सिख नहीं। चिट्टे तो बचण लई कई जथेबंदियां कहिंदियां भुक्की खा लो जी, भुक्की दी खेती दी दे दिओ जी मंजूरी, अफीम नूं जस्टिफाई कर रहे ते अफीम घर नहीं पटदी, भुक्की घर नहीं पटदी। इत्थे राज कीदा जी? राज आ आरएसएस दा, दिल्ली वालियां दा, बीजेपी दा। भगवंत मान नूं मैं तुहाडे पहला भी इंटरव्यू च कह चुक्या वी काफी लोग कहिंदे आ वी बी टीम है, बी नहीं ए प्लस टीम है। ਝੋਟੇ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਵਰਗ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ, ਬਜ਼ੁਰਗ, ਔਰਤਾਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਸ਼ਿਆਂ ਖਿਲਾਫ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਾਂਝੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸਹਿਣਾ ਪਿੰਡ ਦੇ ਸਰਪੰਚ ਜੋ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਸਰਪੰਚ ਸਾਹਿਬ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਿਆਂ ਖਿਲਾਫ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਖਿਲਾਫ ਕੋਈ ਵੀ ਬੋਲਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਪਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਝੋਟੇ ਨਾਲ ਵਾਪਰੀ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਦੁਖਾਂਤ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ, ਉਸ ਸੋਹਣੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਇਨਕਲਾਬੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਨੇ, ਬਾਜਾ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਦੀ ਸਾਜਨਾ ਕੀਤੀ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੀ ਸਾਨੂੰ, ਚਾਹੇ ਮੈਂ ਸਾਬਤ ਸੂਰਤ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇਸ ਧਰਮ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਜਿੰਨੀ ਨੇਚਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੀ ਸਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ? ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿਤੇ ਸਾਖੀ 'ਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਤੰਬਾਕੂ ਨੇੜਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਘੋੜਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੰਘਿਆ ਸੀ। ਸੋ ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਵੀ ਨਸ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਰੋਕ ਸਕੀਏ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸ਼ਰਮ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਹੋਊਗੀ? ਸੋ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੋ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਠੋਕ ਕੇ ਕਹਿਣਾ, ਸਰਪੰਚ ਸੈਣਾ ਇੱਕ ਠੋਕ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸ਼ਰਾਬ ਬੀੜੀ ਜਰਦਾ ਬੀਅਰ ਦਾ ਮੈਂ ਸੇਵਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਚਾਹੇ ਮੈਂ ਸਾਬਤ ਸੂਰਤ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਪਤਾ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੀ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਲੋੜ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਸ਼ਿਆਂ 'ਚ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਅੱਜ ਤੋਂ 10-15 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਵੀ ਸੀ ਤਾਂ ਸਮੁੱਚਾ ਪੰਜਾਬੀ ਚੁੱਪ ਕਰਿਆ ਬੈਠਾ ਸੀਗਾ, ਵੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹ ਅੱਗ ਕਿੱਦੇ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੱਕ ਆਊ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਬੋਲੂੰਗਾ। ਸੋ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੀ ਅੱਗ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਆ ਗਈ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ 12-12, 15-15 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਡਰੱਗ ਐਡਿਕਟ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਇੱਥੇ। ਸੋ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ, ਸਰਕਾਰ ਤਾਂ ਐਸੀ ਜਨਸੰਘੀਆਂ ਦੀ ਬਣੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਹਿ ਚੁੱਕਿਆ ਵੀ ਇਹ ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਖਾਲਸਾ ਪੱਖੀ, ਪੰਜਾਬੀ ਪੱਖੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਪਰ ਦਖਾਂਤ ਕਦੇ ਵੀ ਜਨਸੰਘਿਆਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਇੱਥੇ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਪਰ ਹੁਣ ਇਨਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਰਾਜ ਕੀਦਾ ਜੀ? ਰਾਜ ਆ ਆਰਐਸਐਸ ਦਾ, ਦਿੱਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ। ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੰਟਰਵਿਊਆਂ 'ਚ ਕਹਿ ਚੁੱਕਿਆ ਵੀ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਬੀ ਟੀਮ ਹੈ, ਬੀ ਨਹੀਂ ਏ ਪਲੱਸ ਟੀਮ ਹੈ। ਸੋ ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਅੱਜ ਦਖਾਂਤ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਜੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੱਚਾ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਂਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਉਂਦਾ ਵੀ ਸ਼ਰਾਬ ਹੀ ਪੀ ਰਿਹਾ, ਬੀੜੀ ਪੀ ਰਿਹਾ, ਸਿਗਰਟ ਪੀ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਉਂਦਾ ਵੀ ਚਿੱਟਾ ਨਹੀਂ ਖਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਦੱਸੋ, ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਹੂਲਤ ਨਾਲ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਹੜਾ ਨਹੀਂ। ਨਸ਼ਾ ਨਸ਼ਾ ਗਾ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਨਸ਼ੇ ਦੀ ਜੜ ਖਤਮ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਚਿੱਟੇ ਤੋਂ ਬਚਣ ਲਈ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਈ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਭੁੱਕੀ ਖਾ ਲਓ ਜੀ, ਭੁੱਕੀ ਦੀ ਖੇਤੀ ਦੀ ਦੇ ਦਿਓ ਜੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ, ਅਫੀਮ ਨੂੰ ਜਸਟੀਫਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਅਤੇ ਅਫੀਮ ਘਰ ਨਹੀਂ ਪਟਦੀ, ਭੁੱਕੀ ਘਰ ਨਹੀਂ ਪਟਦੀ। ਸੋ ਆਪਣੀ ਸਹੂਲਤ ਅਨੁਸਾਰ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਨਾ ਬਣਾਓ। ਸੋ ਨਸ਼ਾ ਨਸ਼ਾ ਇਹ ਪੂਰਨ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਲੋਕ ਪੱਖੀ ਫੈਸਲੇ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰਾਂ, ਕਰਨ ਨਾ ਵੱਡਾ ਲੋਕ ਪੱਖੀ ਫੈਸਲਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰੀ ਨਸ਼ਾ ਉਹ ਖਤਮ ਕਰਨ, ਜਰਦਾ ਬੀੜੀ ਸਿਗਰਟ ਇਹ ਸਰਕਾਰੀ ਨਸ਼ਾ ਗਾ, ਸ਼ਰਾਬ ਇਹ ਪੂਰਨ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲਾਉਣ। ਸੋ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂ,
पंजाबी कौम सिख कौम एक ऐसी शक्तिशाली कौम है, ये लड़ती है दूजियां नूं इंसाफ दवाउण लई। पर वड्डा दिखांत अज नज़र आ रहा वीर जी, जिहड़ी कौम दूजियां नूं इंसाफ दवाउंदी सी, जिहड़ी कौम दे रहिबर गुरु गोबिंद सिंह ने बाजा वाले ने कहा जे जुल्म करना पाप है तो जुल्म सहना उस तो वड्डा पाप है। पता नहीं ये कौम अज क्यों जुल्म सह रही है, ये जुल्म नहीं तो होर की है। साडा सिख कौम का जिहड़ा सीधे राह पा रहा सी नशे के खिलाफ अमृतपाल कित्थे आ जी, डिबड़ूगढ़ मारिया। साडे पिछले जिहड़े क्रांतिकारी शहीद ने संत जरनैल सिंह भिंडरांवाले, करदार कुशी करके उन्हां नूं शहीद कर दिता गया। अज वख वख नौजवान उठ रहे ने ये चीज़ों के खिलाफ, तो उन्हां दी भी करदार कशी करी जा रही है। मैं लोगों नूं कहना, आम लोगों नूं भी, तुहाडे घर चों जे कोई योधा उठूगा तो उसके वास्ते जां परचे जां गोली। जे तुसीं पंजाब लैवल ते कम करदे हो तां तुहानूं परचियां दी शिकायत मिलेगी, जो उस तो लैवल उठ गया थोड़ा कहते इंडिया लैवल ते इंटरनेशनल लैवल ते चले गए तो तुहानूं गोली मिलनी है। यह कंडिया परे राह ने नौजवानों नूं कहना भी ये राह कंडे परे राह चुनो ते इन्हां ते तुरो, जे देश पंजाब की बेहतरी चाहते हो। आ देखो मेरे नाल खड़े ने बजुर्ग, खड़े ने 80-80, 90-90 साल के बजुर्ग धरनिया चाह रहे ने। सो दसो नौजवानी ने अज इन्हां दे कंधियां ते जिम्मेवारी सिट्टी धरनिया मुजाहरियां दी, इह अलामतां दे खिलाफ जे नौजवानी मनजिंदर सिंह जी ना उठी तो पंजाब किसे दे मारिया नहीं मरिया अज तक। पंजाब गेटवे ऑफ इंडिया जिथों हमले होंदे आ, अटैक होंदे आ, नादर शाह तो लैके पोरस तो लैके सिकंदर तो लैके पंजाब दे द्वार जदों अटैक करदा ना तां पंजाब देश दा हिंदुस्तान का रख्या कवच बन के खड़दा। पर उस कौम नाल की हो रहा, उस कौम नूं यह हथियारां नाल तां मार नहीं सके। अज इन्हां ने नशियां दा जिहड़ा दरिया ये छड्डिया गा, इस चीज़ नाल अपनी जवानी नूं, पंजाबी नूं, पंजाब नूं वड्डा नुकसान होण जा रहा। सो इस दे खिलाफ़ तो उठना पैना। अज देखो दिखांत की है मनजिंदर जी, कल एक सर्ब पार्टी मीटिंग हुई है दिल्ली विच, हुण तां असीं डिसाइड नहीं कर सकते भी दुश्मन कौन आ ते दोस्त कौन है। सब तो बड़ी दुश्मन जमात आम आदमी पार्टी पंजाब दी, कांग्रेस दी दुश्मन जमात अज उत्थे इकट्ठे हो गए। सो हुण समीकरण की बन रहा पंजाब वास्ते, बड़े भयंकर समीकरण बन रहे। झोटा होवे, मैं होवां, लखा सधाणा होवे, उस दे खिलाफ आवाज़ कौन बुलंद कर रहा। अज 80 साल का नौजवान बजुर्ग सरदार सिमरजीत सिंह मान सब तो पहला पहुँचता। सो दिखाण तो यह असी उह जे लोगों का साथ नहीं दे सके। अज अपील आ पंजाब नूं भी, देखो वोट तो तुसीं पाउणी पाउणी है, पर हर एक पार्टी चो जिहड़े चंगे लोग ने उन्हां नूं चुन लो। सो करदार कशी करके अज तुहानूं बदनाम करनगे जिहड़ा नौजवान उठ रहा आम घरां तों। मेरे नाल भी यह काम होया, झोटे नाल भी होया, हर एक नाल होना जिहड़ा उठूगा। सो मैं पहले ही कह चुका कंडे भरे राह ने। सो मनजिंदर जी, मेरे नाल तां एडा वड्डा दिखांत वरत्या, कांग्रेस की सरकार सी, मौके का वड्डा लीडर सी सरदार केवल सिंह ढिल्लो, मेरा असला ही कैंसल कराता, ऑल इंडिया असला 4 साल पेंडिंग रहा, कैंसल रहा। उस तो बाद वड्डियां साजिशां की हुई, 2 बारी बरनाला पुलिस ने गैंगस्टर फड़ ले, हथियारा समेत मारन आए। दसो साडी जान की सेफ्टी नहीं, ये जिहड़ा अज झोटा शुरुआत कर रहा, ये लखा नौजवानों ने पहला भी ये चीज़ों का शुरुआत की आ पंजाब विच। मैं अपने पिंड सब तो पहला 2019 सिस्टम तोड़िया, घर वाल के लोगों नूं लैके छित्तर परेड शुरू करती सी। सो समय दे SSP ने पता मैनू की किया बुला के, सरपंच जे किसी दे जिहदे घर जा रहे हां नशे वाले नूं तूं फड़ रहे हां, जे किसी की 19-21 होगी तैनूं परचा करके ठोकूंगा। सो आ तां सानूं इनाम मिल रहे ने। सो वीर जी, मैं पहला भी कह चुके हाँ, एक है पुलिस कह रही है भी ये साडा काम है, तुसीं नहीं कर सकते। सो हैल्थ प्रति जे NGO काम करता, वह किहदा काम आ जी, इन्हां दे हैल्थ वर्कर करन। स्पोर्ट्स वास्ते जे पंजाब च कोई काम कर रहा, वह किहदा काम आ, सरकार दा काम आ, फिर तो असीं घरे बह जांदे आ।
जिहड़े आ समाज 'च इहो जिहियां बुराइयां ने उहनां दे खिलाफ़ असीं बोलीए ही ना, साडे मूँह ते स्यों दो तोपे ला दो। पहलां देखो इहनां दी इक जित हो गई आ, जिथों ये हंकारे ना वड्डी जित हुई आ, नशियां दे खिलाफ़ दिखाण तां है बहुत वड्डा। नशियां दे खिलाफ़ उट्टिया सी अमृतपाल, ठीक है, उहदी तुसीं तुहाडे माध्यम राही इन्ने लोक खड़े आ, दसो कसूर की सी अमृतपाल दा? की उहने बंब गोली चलाई सी? की किसे दा कतल कीता सी? उहनू चक के अंदर सिटता डिब्रूगढ़ बैठा तो उहदे हक 'च कोई उठिया? कोई नहीं उठिया। सो ये चिन्ह किहड़े ने? ये चिन्ह ने फिर तो असीं डाउनफॉल ते चले जावांगे, किहड़ा लड़ूगा इहो जिहियां चीज़ां वास्ते? हर एक डर के घर बह जूगा। सो उदों सरकार ने सानू डरा लिया। गलत चीजां दे खिलाफ उठना कसूर हो गया? बहुत वड्डा कसूर हो गया है। ओह चाहुंदे आ आम लोकां दे घरां चों कोई मुंडा ना उठ सके, आम लोक ना उठे चीजां वास्ते। ओह कहिंदे फिर सानू किसने पुछना? लीडरशिप ये कह रही है, पार्टियां ये कह रही हैं भी उन्होंने घर के जो लीडर है ना उन्होंने जवाक उठने इन चीज़ों के खिलाफ। हाँ ये तो कसूर ही है, यदा मतलब इस तो बड़ा कसूर की हो सकता? देखो जे ना उठे तो दबे जावे, ये उठे आ बधाई दे पात्र ने। नौजवानी डिसिप्लिन च रहने की लड़ है। अज ये सारा भार किसान यूनियन ने अपने मोढ़ियां ते रख लिया। साढ़े 80-90 साल के बजुर्ग आके बैठे आ, साढ़े कीड़े पे आ यार, असी आके नहीं बैठ सकते। मैं कितने इधर नू गेड़ा दे रहा, कितने उधर नू गेड़ा दे रहा। एक जाबता एक डिसिप्लिन है, आके धरने च बैठो, गल सुनो, लोग सरकार ते दबाव पाओ। सो दिखाण तो यह जे आप ना उठे ना रगड़े जावे, रगड़े तो पहले ही गए अग, हुण घर तक तो आ गई। दसो मैं गरंटी लैना आपदे बच्चे की? मैं कहना भी मैं नशा नहीं करता तो मेरे बच्चे नू की पता कहे जी संगत मिलनी आ? मेरा भतीजा, मैं तो मैरिज नहीं करवाई, की पता कहे जी संगत मिलनी आ, उहनू ला देण, फिर साडा रह की जाऊगा? मैनू भी लोग मिणे मारनगे, सरपंच तू नशियां दे खिलाफ़ बोलदा सी उठदा सी, तेरे घरे अज की है? सो अज ये अग साडे दरां 'च आ गई आ, घरां 'च वड़ गई है, उदों असीं बोले आ। सो पहलां उठण दी लोड़ सी, समां लेट हो गया, पर फिर भी जाग पे उठ खड़ो हूँ।